लाइक फ्लड्स जब आए उसके नेक्स्ट वीक 1.5 वीक नेक्स्ट वीक तक मैं गई थी एंड थ्रू आउट दैट टाइम आई डिडंट सी अ सिंगल वीडियो, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा कंटेंट आ रहा था फ्लड से रिलेटेड, राइट? सो आई डिडंट सी अ सिंगल वीडियो दैट शोड कि देयर विमेन कलेक्टिंग एड और लाइक कोई ऑर्फन बच्चे हैं उनके लिए कुछ हो रहा है। तो मैं देख रही थी, मैंने कहा यार एक्सेस टू रिलीफ फॉर वुमेन क्यों नहीं है? एक्सेस टू रिलीफ फॉर वुमेन बहुत इंपॉर्टेंट है ऐसी जगहों पे जहाँ पे आपको पता है कि सोसाइटी जो सोशल फैब्रिक है वहाँ का वो सपोर्ट नहीं करता कि औरतें अपने घरों से बाहर आए। That was the case in Buner and in Shangla. Women were not coming out of their houses. और उसमें काफ़ी ज़्यादा जो इशू था वो यही था कि जब औरतों के पास एक्सेस टू रिलीफ नहीं होता तो लोग उनके नाम पे रिलीफ लेके जाते हैं लेकिन उन तक पहुंचाते नहीं।